आज मैं आपको करवा चौथ की वो कथा बताऊंगी जिसे सुनना आज के दिन अनिवार्य है। प्राचीन समय की बात है। एक नगर में एक साहूकार रहता था, जिसके 7 पुत्र और एक लाडली बेटी थी जिसका नाम वीरावती था। कार्तिक मास की चतुर्थी को वीरावती ने अपनी भाभियों के साथ अपने पति की लंबी आयु के लिए निर्जला करवा चौथ का व्रत रखा। दिन ढलते ही वीरावती को भूख और प्यास से बहुत व्याकुलता होने लगी। चांद निकलने में अभी देर थी और उसका चेहरा पीला पड़ गया था। अपनी बहन की हालत देखकर सातों भाइयों को बहुत दुख हुआ। उन्होंने अपनी बहन का कष्ट दूर करने के लिए एक युक्ति सोची। वे नगर से बाहर वट वृक्ष पर गए। उन्होंने पेड़ पर एक लालटेन जलाई और उसे छलनी से ढककर दूर से दिखाया ताकि वह चांद जैसा लगे। उत्साहित स्वर में, बहन देखो, चांद निकल आया है, जल्दी से अर्घ्य दो और अपना व्रत खोलो। वीरावती ने अपने भाइयों के छल को नहीं समझा। उसने उस झूठे चांद को अर्घ्य दिया और जैसे ही भोजन का पहला निवाला लिया, उसे अपने पति के बीमार होने की खबर मिली। व्रत गलत तरीके से टूटने के कारण देवता उससे नाराज हो गए थे। मेरे स्वामी, मैं अभी आती हूँ, उन्हें कुछ नहीं होना चाहिए। वीरावती तुरंत अपने ससुराल पहुंची, पर वहां पहुंचते ही उसके पति का देहांत हो चुका था। वीरावती दहाड़ मारकर रोने लगी और हद जोर से रोते हुए, हे ईश्वर, यह क्या हो गया? मैंने अपने व्रत में क्या भूल की? दिव्य शांत आवाज, बेटी, यह तुम्हारे भाइयों के छल का परिणाम है। तुमने झूठा चांद देखकर व्रत तोड़ दिया था। सच्चाई जानने के बाद वीरावती ने पश्चाताप किया और अपने पति का अंतिम संस्कार नहीं होने दिया। उसने प्रतिज्ञा ली कि वह अगले 1 साल तक सभी चतुर्थी व्रत, जिनमें कड़वा चौथ भी शामिल है, पूरे विधि विधान से करेगी। वीरावती ने अपने पति के शव की देखभाल की और कठोर तपस्या की। उसकी सच्ची श्रद्धा और अटूट प्रेम के बल पर अगले करवा चौथ पर जैसे ही उसने व्रत पूरा किया और चांद को अर्घ्य दिया, उसका मृत पति जीवित हो उठा। उठते हुए प्रेम से, मेरी प्रिय, तुम कहाँ थी? मैं गहरी नींद में सो गया था। स्वामी, मेरा अखंड सौभाग्य वापस आ गया। यह सब मेरे व्रत और आपके प्रेम का फल है। इस प्रकार वीरावती को उसका अखंड सौभाग्य वापस मिला। यह कथा हमें सिखाती है कि करवा चौथ का व्रत सच्ची श्रद्धा और विश्वास से ही करना चाहिए। सच्चे मन से किया गया व्रत हमेशा फलदायक होता है। बोलो करवा माता की जय।